Good evening and welcome everyone to this lecture 2 of public administration, in which we are going to see the scope of public administration, integral view, narrow view of public administration and the nature of the discipline public administration. Ek practical way mein cheezon ko samajhne ki koshish karenge. So yesterday, just a quick recap of the things that we had covered in the yesterday's class. Public administration ka ek general meaning, nature kya hai, public plus administration, Latin word hai with a humble meaning yet पॉम्पस नेचर, राइट, पॉम्पस वर्ड की मतलब हाई जैसे दिया गया है, राइट right? लेकिन जैसे ही वर्ड पब्लिक साथ में अटैच होता है, द कॉनोटेशन चेंजेस. सो इयन ग्लैडन, लॉन्ग एंड पॉम्पस वर्ड, गवर्नमेंट, निकोलस हेनरी, ये सारी चीजें कल स्टडी करी थी. वर्ड पब्लिक इन द पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन गिव्स अ न्यू कॉनोटेशन टू इट, राइट. नाउ दिस इज अ गुड वे टू कंक्लूड योर आंसर एज वेल. दिस टाइप ऑफ वर्ड्स, लॉन्ग एंड पॉम्पस वर्ड येट अ yet with a humble meaning, Ian Gladden, right? Now, public administration institution, did you guys revise it? And one more question that comes is, sir, what are the books that are to be studied alongside this thing, right? Telegram pe bhi idhar udhar question ka answer. See, if you are able to revise notes, 2-3 classes would be a bit slow in pace and tone and tenor. 4-5 class onwards, maximum 7th class onwards, the things will pick up. And before you get into the catch-up mode with the classes and all, it would be better for you to get grasp over the things that we are studying in the class, right? Otherwise, ये हो जाएगा कि पीछे के concepts clear नहीं है, क्योंकि हम वो book में answer ढूंढ रहे थे. हमारे साथ भी ऐसा होता था, एक छोटा सा कुछ word आ जाएगा, positivism, और हम नेगेटिव जोन में चले जाते हैं, कुछ बुक ढूंढने चले गए, राइट. तो वो सारी चीज़ें नहीं आनी चाहिए. नॉर्वेटिमिज्म क्या है, ये सारी चीज़ें जो पबेड में आती हैं, उनके लिए द टीचर इज हेयर इन फ्रंट ऑफ यू. यू कैन आस्क एनी डाउट, एनी सिली डाउट व्हाटसोएवर. सो ब्रॉडर व्यू क्या है, ये हमने समझा कल, और इसको कुछ कुछ चीज़ें लिखी भी डेफिनेशंस के थ्रू. तो टुडे वी विल राइट दीज थिंग्स डाउन, ब्रॉडर व्यू एंड नैरो व्यू इन द पैराग्राफ फॉर्म. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. ब्रॉडर व्यू कल समझा था, राइट. ब्रॉडर व्यू क्यों, दूसरे वे में क्या कहेंगे, इंटीग्रल व्यू, राइट. इंटीग्रल व्यू और मॉडर्न व्यू, मैनेजरियल व्यू, नैरो व्यू, ये सारे टर्म्स हैं इसके साथ में. सो द इंटीग्रल व्यू ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, नेक्स्ट हेडिंग दे लो, नेक्स्ट हेडिंग प्लीज. ठीक है, इंटीग्रल व्यू ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन. अकॉर्डिंग टू इंटीग्रल व्यू, according to integral view, public administration is considered as, according to integral view, public administration is considered as doing work of the government, doing work of the government, right? Doing work of the government. Therefore, administration is regarded as, therefore, administration is regarded as sum total of all the governmental activities. Activities dash managerial, technical, managerial comma technical. Amandeep, it started now. Aman, Sanjana, right? So managerial, technical, clerical, mental,
which are undertaken to realize the objectives of public policies. ठीक है, सम टोटल ऑफ ऑल दी एक्टिविटीज. अब खुद से ये डायग्राम्स थोड़ा सा बनाना सीखोगे टू सिंप्लीफाई थिंग्स एंड कॉन्सेप्ट्स इन योर ओन माइंड. अब आगे क्या होगा, जैसे हम बनाते हुए आ रहे हैं, 1, 2, 3 कन्वर्ज होगा, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ पब्लिक पॉलिसी डन. इट मेक्स थिंग्स वेरी सिंपल. रटा लगाने में दिक्कत होती है, इसको विजुअलाइज कर लोगे और एग्जाम तक ले जा पाओगे. Integral view, the flow chart or the diagram. This is horizontal way of making a flow chart. One way could be vertical way. Horizontal is this. One way could be vertical. My task here as a teacher of public administration is not to give you the sophisticated words and all, but to break down things and to make them understandable, right? Complex karne ko to fir bahut sare cheeze hain. Foreign authors ki books utha ke baith jao, hai na? Ban jaoge fir. Now. अब अगर हम ये व्यू ले लेते हैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का, देन एवरीबडी फ्रॉम द लोअर लेवल क्लेरिकल पियॉन से लेकर, क्लेरिकल पर्सन से लेकर हायर अप्स इन द रंग्स, पावर रंग्स में, सेक्रेटरी लेवल तक सब कोई गवर्नमेंट में आ जाएगा. वाटर चीफ वाटर इंजीनियर एंड एवरीबडी. क्यों? टेक्निकल भी है ना, फिर मैनेजीरियल वर्क भी है. तो अभी हम अगले कुछ मिनट्स में ऑर्गेनाइजेशन मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन को भी कंपेयर करेंगे, तो ये समझ में आ जाएगा मैनेजरियल फंक्शंस क्या होते हैं. क्लियर? तो अगर हम इस इंटीग्रल व्यू को लेते हैं, वो एक तिनका भी जो काम हो रहा है, इवन अ वेरी माइन्यूट वर्क दैट इज बीइंग परफॉर्म्ड इन द गवर्नमेंट सेटिंग विल कम अंडर द डेफिनेशन ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन. क्लियर? नाउ अब इसके सपोर्टर्स कौन कौन थे? सपोर्टर्स ऑफ इंटीग्रल व्यू एलडी वाइट, एलडी वाइट. अकॉर्डिंग टू एलडी वाइट, अकॉर्डिंग टू हिम, हिज डेफिनेशन इज Public administration consists of all those operations having for their purpose the fulfillment, or enforcement of public policy. Right? So, accordingly, after full stop, definition is over, you can close the inverted commas. Quote, unquote. LD White ki definition gets, it ends there, jahan pe humne likha hai, having for their purpose, the fulfillment or enforcement of public policy. Ab aage hum likh rahe hain, accordingly, public administration covers many functions performed by different agencies. Public administration covers many functions performed by different agencies of government. ठीक है, अब कौन इन गवर्नमेंट एजेंसीज इन द फील्ड्स ऑफ
performed by different agencies of the government in the fields of law, in the field of law, justice, social, accordingly, public administration covers many operations performed by different agencies of government in the fields of law, justice, social welfare, health, education, science, technology, etc. Health, comma, education, science, comma, technology, etc. अब जो इंटीग्रल व्यू एक्सेप्ट करने वाले थिंकर्स थे ना, वो इनिशियल स्टेज की अगर हम बात करें, एल डी वाइट है, डिमॉक एंड डिमॉक है, जॉन ए वीग है, जे ए वी ई आई जी, आगे इसके नाम लिखेंगे, इससे ये पता लगता है कि दे वर इन फेवर ऑफ, बिकॉज एट दैट स्टेज व्हेन दिस डेफिनेशन थिंग वाज गोइंग ऑन, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वाज सीकिंग अ सेपरेट आइडेंटिटी. सो एल डी वाइट वॉज अ स्टॉन्च सपोर्टर ऑफ इंटीग्रल व्यू, बिकॉज इफ यू वुड टेक द इंटीग्रल व्यू, we are in a way coming into clash with other sections. When we are expanding the horizons to include all the activities, health wale bol rahe the nahi ye to medical mein jana chahiye, justice wale bol rahe the nahi ye to justice ka part hai, integral wale kya kar rahe the, jo thinkers the, their task was to expand the horizons. Ek hota na defensive offense, you understand the meaning defensive offense, like if I were to defend myself against Pakistan, I would go into their territory and attack them, right? That is, in order to defend myself, I am offending the other person, so that the other person remains busy defending himself. By following the integral view, by insisting on the integral view, L.D. White, DeMock, what were they doing? They were venturing into the arenas of other sciences, so that other sciences get busy protecting themselves. समझ में आया? मतलब अगर हम किसी और के खेमे में घुस जाएंगे, मैनेजरियल मैनेजमेंट के खेमे में चले गए, तो मैनेजमेंट वाले थिंकर्स अपने सब्जेक्ट को बचाने के लिए बिजी हो जाएंगे. अगर हमने उनको छोड़ दिया तो वो क्या होगा, वो हमारे ऊपर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की आइडेंटिटी ही नहीं लेने देंगे. समझ में आया? तो ये एल डी वाइट जैसे इनिशियल जो एरा के थिंकर्स थे, देयर टेंडेंसी वॉज टू हैव एन ऑल एनकम्पैसिंग व्यू ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन. ठीक है, इस चीज को याद रखना, डिफेंसिव ऑफेंस को, क्योंकि इन लोगों के लिए ये था, इनिशियल थिंकर्स के लिए द टास्क वॉज टू कार्व आउट द सेपरेट आइडेंटिटी ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन. पॉलिटिकल साइंस पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को अलग नहीं होने दे रहा था, मैनेजमेंट वाले अलग नहीं होने दे रहे थे, टेक्निकल में हेल्थ लॉ ये सब बोल रहे थे कि नहीं, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इज नॉट अ सब्जेक्ट. सो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन एज वी वुड सी फर्दर, इट इज अ बोरोड साइंस, बोरोड सब्जेक्ट है, किसी ना किसी से बोरो किया है. ठीक है, तो कुछ हिस्सा हमने लॉ का चुरा लिया, कुछ किसी चीज का, कुछ किसी चीज का, कुछ मैनेजमेंट का, कुछ पॉलिटिकल साइंस का. जब हमें किसी से बोरो करना होता है तो हम क्या करेंगे, उसका सारा कुछ चुरा लेंगे पहले, तो फिर उसके बाद कुछ वापस कर देंगे, तो थिंग्स वुड सेटल डाउन कि अच्छा ये तू रख ले. राइट, क्लियर? सो दैट इज हाउ दीज थिंग्स हैव हैपेंड. नाउ अदर सपोर्टर्स में क्या नाम लिखेंगे, जॉन ए वीक, जे ए जे डॉट ए डॉट वी ई आई जी, and then DeMock. Now write down another paragraph, two lines. Acceptance of integral view makes the scope of public administration acceptance of integral view makes the scope of public administration vast and unwieldy. Vast and unwieldy मतलब इतना बड़ा सब्जेक्ट हो जाएगा तो वो किसी भी एक चीज को केटर नहीं कर पाएगा. करना क्या चाह रहे थे, सेपरेट आइडेंटिटी बनाना. इतना बड़ा कंट्री एक्वायर कर लिया कि खुद से ही नहीं संभल रहा, स्फीयर्स इतने ज्यादा ब्रॉड एंड वाइडन हो गए, हाउ वुड यू बी एबल टू डिफाइन इट इन द फर्स्ट प्लेस.
इफ यू वुड बी एबल टू, दो पार्ट्स है ना थियरी डेवलपमेंट के, एक तो थियरी डेवलपमेंट पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और एक प्रैक्टिस, लेट अलोन दी प्रैक्टिस, थियरी डेवलपमेंट इतना मुश्किल हो गया कि मैनेजरियल एक्टिविटीज भी इसमें आ गया, फिर मैनेजमेंट वालों से लड़ो कि ये हमारा हिस्सा है, मैनेजमेंट को पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के लिए अलग वैसे डिफाइन करो, फिर पॉलिटिकल साइंस को डिफाइन करो, राइट, कि पॉलिटिकल साइंस का कितना पार्ट है। अनविल्डी का मतलब क्या होता है, वो सरकार, जैसे प्राइम मिनिस्टर सेज मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस, ही इज ट्राइंग टू वर्क, ही इज ट्राइंग टू परफॉर्म, राइट। अगर गवर्नमेंट इतनी बड़ी हो जाएगी कि ऑर्डर देने से नीचे तक पहुंचने में इतना टाइम लग जाएगा, तो आप परफॉर्म कैसे करोगे, परफॉर्म नहीं करोगे तो आप वील्ड नहीं कर पा रहे हो, कुछ भी आउटपुट नहीं निकल पाएगा, ठीक है। तो एक्सेप्टेंस ऑफ दिस इंटीग्रल व्यू ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन मेड द सब्जेक्ट क्वाइट वास्ट एंड अनविल्डी। फिर अगले जो थिंकर्स आए, उन्होंने इसको थोड़ा श्रिंक, स्कोप को श्रिंक करना चाहा, व्यू पॉइंट को श्रिंक करना चाहा, क्यों, अगर इतना ज्यादा इंटीग्रल व्यू ले लेंगे, सब्जेक्ट परफॉर्म नहीं करेगा, क्रिटिसिज्म होगा, फिर इट वुड हैव टू गो बैक टू इट्स ओरिजिनल देन होम, व्हाट इज इट, पॉलिटिकल साइंस, है ना। तो इसलिए क्रिटिसिज्म भी हमने लिख लिया, एलडी वाइड या डिमॉक ने या इन्होंने क्यों कहा, क्योंकि आइडेंटिटी कार्व आउट करनी थी, बट इन द प्रोसेस ऑफ कार्विंग आउट अ सेपरेट आइडेंटिटी ऑफ द सब्जेक्ट दे एंडेड अप मेकिंग इट क्वाइट वास्ट एंड अनविल्डी, समझ में आया, सो दैट इज देयर। नाउ मैनेजरियल व्यू, जरूरी नहीं है, बिकॉज एलडी वाइट वॉज द लीडर दैट वे, है ना। अब इनकी डेफिनेशंस वगैरह, ऑब्स्कर जो थिंकर्स हैं, हम आगे कुछ कुछ इनकी डेफिनेशंस भी लिखेंगे। अब इनके बारे में कुछ भी स्टेटमेंट अगर क्वेश्चन में आ जाता है, जॉन ईविक ने ऐसा बोला, आपको ये याद होगा कि अच्छा इंटीग्रल व्यू को सब्सक्राइब करते थे तो इन्होंने क्या बोला होगा, अदरवाइज क्या होगा ना, जैसे टू स्केयर यू गाइज इन द एग्जामिनेशन, यूपीएससी वुड पुट देयर वर्ड्स इनटू कोट्स, इन्वर्टेड कॉमास में दे दिए। हमें किस पे फोकस करना है, जो नेक्स्ट लाइन दे रखी होगी, डिस्कस, समझ में आया, वो स्टेटमेंट हमारे लिए मैटर नहीं करती, हमारा क्वेश्चन क्लियर कट दे रखा होगा, राइट। अब वहां पे डिस्कस लिखा है तो उसके प्रोज एंड कॉन्स दोनों डिस्कस करने ही हैं। इनकी स्टेटमेंट में कुछ ज्यादा स्केरी कुछ वर्ड्स हैं, उस पर हमें नहीं जाना, हमें बस ये पता होना चाहिए कि ये किस स्कूल ऑफ थॉट का थिंकर है, इंटीग्रल व्यू का है। आगे और भी क्लैरिटी गेन करेंगे, डिमॉक एंड डिमॉक ने और क्या कहा, निग्रो एंड निग्रो ने क्या कहा, बस उनका अंडरलाइंग आइडिया पता होना चाहिए, राइट, डन। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल, इफ यू हैपन टू मीट अ पर्सन एंड यू गेट टू नो अबाउट हिम दैट ही इज वेजिटेरियन एंड अ पियोस पर्सन, अब वो संस्कृत में कुछ बोल जाएगा, तुम्हें ये पता है उसने गाली तो नहीं दी होगी, समझ में आया, दैट मच इज रिक्वायर्ड, क्लियर। नाउ मैनेजरियल व्यू, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इन दिस कॉन्टेक्स्ट पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन कॉमा इन दिस कॉन्टेक्स्ट इज कंसर्न्ड विद गेटिंग द वर्क ऑफ द गवर्नमेंट डन, डन, फुल स्टॉप। सो दिस व्यू रिगार्ड्स पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, so this view regards public administration as consisting of the managerial functions of top administration, top administrators. So this view regards public administration as consisting of the managerial functions of top administrators who are engaged in getting the work of government done. So Luther Gulick, Luther Gulick
was a staunch advocate of, मतलब staunch means कट्टर, ठीक है, was a staunch advocate of the managerial view of administration, managerial view of administration. His definition, इसकी लूथर गुलिक की, according to लूथर गुलिक, administration has to do with getting things done. Administration has to do with getting things done. Semicolon. With the accomplishment of, administration has to do with getting things done, semicolon, with the accomplishment of defined objectives. Okay, Amandeep, repeating the same. So what did we write in managerial viewpoint? Can anyone repeat the basic definition, not the Luther Gulick's? Managerial ki jo definition, jo explanation maine likhwai. So this view regards public administration as consisting of managerial functions of top administrators who are engaged in getting the work of government done. Who are engaged in getting the work of government done, right? Sukh, कोई बुक नहीं लिखनी है, कोई बुक नहीं पढ़नी है आपको, ठीक है? Just follow my lectures and the handouts that would be given at periodic intervals. I repeat again. कल भी मैंने बताया था, तो you were not there. ठीक है, तो अब ये क्या हो रहा है? Luther Gulick, अब इससे हम पता क्या लगा रहे हैं? He was an advocate of politics administration dichotomy. राइट, यहां पे काम क्या है? सिर्फ काम करना, एडमिनिस्टर करना. पॉलिटिक्स का काम क्या है? पॉलिसी बनाना. अब यहां पे क्या है? मैनेजीरियल, ये सारा काम इसमें आ जा रहा है. राइट, इंटीग्रल व्यू में वहां पे क्या है? कोई ऐसी चीज नहीं आ रही. यहां पे सिंपल ये है, गेटिंग थिंग्स डन, मैनेजीरियल व्यू. तो मैनेजीरियल व्यू का एक एक्रोनिम देखेंगे अभी. पहले एक चीज और लिखो, मैनेजीरियल अप्रोच, managerial approach regards administration as getting things done. Comma, not doing things. मैनेजर का काम क्या होता है? काम करवाना. तो यहां पे ये नहीं है कि हम्बल एक्टिविटी, ये क्लरिकल लेवल तक खुद काम कर रहे होंगे. नो, दे विल गेट दी वर्क डन. राइट, पॉलिसी मेकर का काम क्या है? पॉलिसी बनाना, जिसके अकॉर्डिंग काम होगा. एडमिनिस्ट्रेशन का काम क्या है? काम करवाना. और नीचे जो मैनेजीरियल और जो नीचे के लेवल हैं, लोअर लेवल्स हैं, वो काम करने वाले लेवल. राइट, सो इसको आगे एक बार समझेंगे. अभी के लिए ये लिखो, now this narrows down, next paragraph or next line mein likhna, this narrows down the scope of public administration according to the posed corb functions of managers. According to the posed corb, POSD CORB, posed corb functions of manager, of a manager, as advocated by Luther Gulick.
as advocated by Luther Gulick. Luther Gulick believed that administration consisted of 7 elements. Planning, organizing, staffing, directing, coordinating. Done. Now, जब हम ये कहते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन का काम क्या है, काम करना नहीं, काम करवाना. तो फर्स्ट थिंग दैट वुड बी डन बाय द एडमिनिस्ट्रेशन इज प्लानिंग, देन ऑर्गेनाइजिंग. ऑर्गेनाइज पहले प्लान करा, ऑर्गेनाइजिंग रिसोर्सेज. नाउ इफ आई एम द सिंपल वे में देखो, इफ आई एम द एडमिनिस्ट्रेटर हेयर, व्हाट एम आई डूइंग? प्लानिंग. हेयर आई एम एग्जीक्यूटिंग एज वेल, दैट्स अ सेपरेट थिंग. ठीक, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, ऑर्गेनाइजिंग एवरीथिंग एज टू वे what work will be done by what person, organizing. ठीक है, then staffing. Organize कर दिया कि ये department होगा, ये department होगा. Putting the necessary number of people into the departments. Staffing. ठीक है, staffing करने के बाद directing कि this work will be done by this department will report to that department. This is directing, right? Then all these departments, if not, if they are not, if they are not enabled, अगर हमने उनको direct कर दिया, but if they are not coordinating amongst one another, it will not make a beautiful picture. ठीक है, plan किया, ये तो sequential manner में चल रहा है, plan करके organize कर दिया, फिर उसके according लोग लगा दिए, फिर उसके according directing them individually to do their respective work. But an important, very important task of management is to enable them to coordinate amongst each other. Otherwise, अपने office में या किसी भी जगह पे देख लो, घर पे भी अगर coordination नहीं होगा तो problem होगी, right? Coordination के बाद सारा कुछ हो गया, there has to be someone to report right? अब Luther Gulick का criticism हम बाद में study करेंगे, अभी इसको समझ रहे हैं. Last में दिया budgeting. Budgeting ideally should have come here, right? Last में दिया budgeting, right? So reporting क्या है? Somebody has to report because the administrator is not doing the work himself. He is getting the work done, right? So work has to be, somebody would be reporting to the administrator as to how the work is being done. It could be SDM, तहसीलदार, meetings होंगी,
पीए होगा, जो भी होगा, राइट. तो ये फंक्शंस हैं एडमिनिस्ट्रेशन के अकॉर्डिंग टू मैनेजीरियल व्यू एज गिवन बाय ल्यूथर गुलिक. डन. एलडी वाइट नहीं, एलडी वाइट ऊपर, हाँ गुलिक, राइट. बजटिंग में, यस, बजटिंग में हाउ मच टू स्पेंड इन टर्म्स ऑफ मनी, टाइम, टाइम इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, कितने टाइम में ये काम कंप्लीट हो जाएगा, राइट. अगर टाइम बढ़ेगा तो पैसा लग रहा है वो भी बढ़ेगा. सो बजटिंग इज हाउ मच वुड बी स्पेंट ऑन व्हाट डिपार्टमेंट, स्टाफ पे कितना लगेगा, एसेट्स पे कितना लगेगा, राइट, सारा कुछ, टाइम कितना लगेगा, ये काम कितनी दिन में, कितनी देर में होना चाहिए. इसके नीचे स्टाफिंग में डिपार्टमेंट्स हैं, वी विल सी फर्दर प्रोसेस बेसिस ऑफ डिपार्टमेंट्स एंड ऑल. सो उसमें हर डिपार्टमेंट पे कितना टाइम लगेगा, उसके लिए कितने रुपीज एलोकेटेड होंगे, बजट, राइट. सो दिस वॉज ल्यूथर गुलिक्स आइडिया, पोस्ट गॉड व्यू. दिस डिफाइंस द स्कोप ऑफ एक्टिविटीज और स्कोप ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन. पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का जब हम स्कोप की बात करते हैं, ये पॉइंट्स उसमें दोबारा से आएंगे, पोस्ट गॉड व्यू एंड देन सब्जेक्ट मैटर व्यू. सब्जेक्ट मैटर में क्या है, मैनेजीरियल एक्टिविटी है, सब्जेक्ट मैटर और क्या क्या चीजें उसमें आ जाएंगी, मैनेजीरियल एक्टिविटी है, साइंस है, आर्ट है, व्यू पॉइंट्स हम उस पर लेंगे. अभी के लिए हमने क्या लिया, मैनेजीरियल व्यू के अंडर इसको हमने स्टडी किया है, राइट. नाउ हैव यू जॉटेड दिस डाउन सीक्वेंस में, इसकी अंडरस्टैंडिंग के लिए थोड़ा सा डिक्टेशन लिख लो. प्लानिंग, प्लानिंग के सामने planning means to decide the methods of doing the work and the scope of the work to be done, and the scope of the work to be done. So as to accomplish the goal or purpose of the organization. ठीक है. Now organizing. Establishing, organizing means establishing the formal structure of authority. Formal structure of authority through which work would be done. To attain the objectives defined at the planning stage. Staffing includes recruitment, training and maintaining the working conditions for the staff.
required to staff required to attain the objectives. Directing means to establish lines of command and authority for making decisions and getting them implemented. Coordinating means to interrelate various parts of the work. Coordinating means to interrelate various parts of the work. So as to ensure that sum total of all these activities is the achievement of the objectives. Reporting means to ascertain at periodic intervals if ascertain at periodic intervals if the work is being done on expected lines, and to fix the deviations if any, ठीक है. रिपोर्टिंग का मतलब क्या है? सिर्फ ये नहीं कि रिपोर्ट ले ली काम नहीं हुआ. रिपोर्टिंग का मतलब ये है काम हो रहा है कि नहीं, पहले तो ये चेक करना. अगर नहीं हो रहा या गलत तरीके से हो रहा है तो उसको फिक्स करना, राइट. देन लास्ट वन इज बजटिंग. बजटिंग BUDGETING means to assign the cost for attaining the objectives and ensuring that the objectives are attained within that cost.
done and ensuring that the objectives are attained within that cost, right? Now these acronym, if you count, there are eight alphabets, but CO is one, coordinating. So there are seven terms, but eight in counting, right? So PODS core view, सबसे ज़्यादा important किसको माना जाता है? Coordination function, तालमेल बैठाने को, right? Luther Gulick का viewpoint था, done? Clear? So this is what we have seen now. तो एक view कौन सा है? Integral view, एक narrow view या managerial view, जो सिर्फ managerial level तक इसको confine करके रख रहा है, right? Now write down a heading. ये हमने लिख लिया, the managerial view gives unity to administration. Write down conclusion of this. The managerial view gives unity to administration. Full stop. It lays emphasis on managerial techniques. It lays emphasis on managerial techniques. Which are common to all types of administration. ठीक है, तो अब यहां पे हम ये क्यों लिख रहे हैं? इट यू नो गिव्स यूनिटी टू एडमिनिस्ट्रेशन बिकॉज इन केस ऑफ इंटीग्रल व्यू हम ये क्यों लिख रहे हैं यहां पे? इट गिव्स यूनिटी टू एडमिनिस्ट्रेशन. यूनिटी मतलब एकाग्रता, बिखरा हुआ नहीं. यहां पे हमने क्या लिखा था? अनविल्डी. अनविल्डी मतलब संभल ही नहीं रहा, ठीक है, वास्ट. इंटीग्रल व्यू एक वजह से डिसयूनिटी में काम कर देता है. समझ में आ रहा है? मैनेजीरियल काम भी है, टेक्निकल काम भी है, क्लरिकल काम भी है, तो डिसयूनिटी हो गई ना. हेल्थ भी है, वाटर वर्क्स भी है, ट्रेन चलाना भी है, सारा कुछ उसमें आ गया. फिनेंशियल भी उसमें आ गया, मैनेजमेंट भी उसमें आ गया, टेक्निकल साइड भी उसमें आ गया. तो इंटीग्रल व्यू मेक्स एडमिनिस्ट्रेशन लुक लाइक अ डिसयूनिटी और डिसयूनाइटेड एंटिटी सब्जेक्ट, जिसका कोई शेप ही नहीं है, आकार नहीं है. Contrary to that, managerial view में क्या हो रहा है? Managerial view is making the subject look like a defined, having a defined boundary. ऐसा नहीं है कि बिखरा बिखरा सा subject है. Managerial view में पता है कि ये करना है, बस plan करना है और ये करना है. ऐसा नहीं है कि clerical काम भी करना है, ये सब भी करना है, right? समझ में आया? So जो लोग integral view लेते हैं वो business like view नहीं मानते administration का, प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन जैसा नहीं मानते, ठीक है. लेकिन दोज थिंकर्स हु टेक मैनेजीरियल व्यू, दे कंसिडर एडमिनिस्ट्रेशन टू बी अलाइक फॉर पब्लिक एंड प्राइवेट. पब्लिक और प्राइवेट दोनों के लिए एक सी हो जाएगी एडमिनिस्ट्रेशन. समझ में आ रहा है? क्लियर हुआ? जो मैनेजीरियल व्यू है, क्योंकि मैनेजीरियल एक्टिविटीज भी यही होती है, प्राइवेट सेक्टर में भी सेम ही है, पब्लिक सेक्टर में भी सेम ही है. जो थिंकर्स, the thinkers which take integral view, they consider public administration and private administration to be different, but the thinkers who take a managerial view, they consider public administration to be alike with private administration. ठीक है, लिखो इसको. वो डिपेंड करता है आप क्या लिख रहे हो. आर्ग्यूमेंट्स इन फेवर लिख रहे हो तो ऑल एनकम्पैसिंग लिखेंगे, अगर नेगेटिव वे लिख रहे हो तो वील्डी हो गया. ठीक, जो उसकी डिसएडवांटेज है वो मैनेजरियल व्यू की एडवांटेज है, यूनिटी. समझ में आया? सो दैट इज देयर. नाउ इट लेज एम्फेसिस ऑन मैनेजरियल टेक्निक्स विच आर कॉमन टू ऑल टाइप्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. इट लेज एम्फेसिस ऑन मैनेजरियल टेक्निक्स. मैनेजरियल व्यू लेज एम्फेसिस ऑन, लिख लिया था ये, ठीक है. सो दोज हु डिफाइन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इन मैनेजीरियल टर्म्स, दोज हु डिफाइन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इन मैनेजीरियल टर्म्स
those who define public administration in managerial terms take a business-like approach to it. Take a business-like approach to it and tend to minimize the distinctions between public and private administration. And tend to minimize the distinctions between public and private administration. In their view, and tend to minimize the distinctions between, yes, diversity in integral view, Sukh. In their view, comma, public administration is essentially the same as big business and ought to be run and ought, O-U-G-H-T, and ought to be run according to the same managerial principles and values. And ought to be run according to the same managerial principles and values. Clear? डन. सो इसके कुछ क्वेश्चंस देखेंगे कल की क्लास में, अभी नहीं, थोड़ा सा कवर कर लेते हैं और ग्राउंड. देख लिया, वैल्यूज भी सेम. अब यहां पे देखो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की वैल्यू क्या है, वेलफेयर, जो हम आगे भी समझते हैं और जनरली भी समझ आ जाता है. पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, आप इधर सुनो फिर मैं समझा रहा हूं तो आप समझ नहीं पाते हो. पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, पब्लिक वर्ड जब लग जाता है तो क्या हो गया, वेलफेयरिस्टिक सर्विस अप्रोच, कल समझा था. अब ये कह रही है, ये वाली डेफिनेशन इज टेलिंग अस दैट मैनेजरियल व्यू में बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन एंड पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन सेम है. ये तो गलत हो रहा है ना, ठीक है, वैल्यूज ही डाइल्यूट कर दी, राइट. दिस एडवोकेसी ऑफ बिजनेस लाइक पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, दिस एडवोकेसी ऑफ बिजनेस लाइक पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन eventually became the administration business like public administration eventually became the orthodox or classical view of eventually became the orthodox or classical view of how the public service should be run. Done? Any doubt? Pucho. मैनेजमेंट के अंडर, वो तो फिर मैनेजमेंट वाले साइड पे, वो इसके, ये एडमिनिस्ट्रेशन में मैनेजमेंट को मान रहे हैं, वो मैनेजमेंट में एडमिनिस्ट्रेशन को, वो इसमें नहीं आएगा ना, ठीक है. मैनेजीरियल व्यू है, ठीक है, आप ये कह सकते हो, बट वो तो मैनेजमेंट को इसमें सब्ज्यूम कर रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन को मैनेजमेंट में सब्ज्यूम कर रहे हैं, हम मैनेजमेंट को एडमिनिस्ट्रेशन में सब्ज्यूम कर रहे हैं, वो पोलरली ऑपोजिट हो गया. डन. तो इसको आगे समझेंगे वॉल्डो को, अभी बच्चों को मत डराओ. नाउ differences between integral and managerial view. हाँ जी सर, managerial view और जो narrow view वो same है? managerial view और narrow view एक जगह पे जाके converge होता है. narrow is a broader term than managerial. इसका एक subset है managerial. narrow view में पहले हम managerial view लेंगे, फिर हम देख रहे हैं कि administration is not policy making view. समझ में आ? narrow is the heading. नैरो किसी भी सेंस में हो सकता है, कन्फाइनिंग इट जस्ट टू मैनेजीरियल,
कन्फाइनिंग इट जस्ट टू एग्जीक्यूशन एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, उसका एक पहलू है आई वुड से, जस्ट वन एस्पेक्ट ऑफ नैरो व्यू. समझ में आया ये? जब हम ये कह रहे हैं कि नैरो व्यू इज दिस व्यू, सो दैट डजंट मीन दिस वे, राइट? नैरो व्यू कुड बी जस्ट कन्फाइनिंग पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन टू जस्ट मैनेजीरियल व्यू, दैट इज नैरो व्यू, राइट? हम ये कहते हैं कि एस्पेक्ट में या अपने विस्तार में छोटा है. छोटा किस हद तक हो सकता है? या तो उसको मैनेजीरियल कामों तक समेट के रख दो, या उसको सिर्फ पॉलिसी इंप्लीमेंट वाले कामों तक समेट के रख दो. अब पॉलिसी इंप्लीमेंट मैनेजीरियल वे में भी हो सकती है, पॉलिसी इंप्लीमेंट नॉन मैनेजीरियल वे किसी और वे में भी हो सकती है, राइट? अभी आगे हम देखेंगे नैरो में सब्जेक्ट मैटर व्यू भी आ जाता है. दिस इज जस्ट वन एस्पेक्ट ऑफ इट. डन? आगे पहले समझ लें आइडिया, फिर क्रोनोलॉजी पे आएंगे. अगर अभी क्रोनोलॉजी पे आएंगे तो फिर इनके आइडियाज समझ नहीं पाएंगे, ध्यान क्रोनोलॉजी पे आ जाएगा, ठीक है? नाउ डिफरेंसेस बिटवीन इंटीग्रल एंड मैनेजीरियल व्यूज. द इंटीग्रल व्यू डिफर्स फ्रॉम मैनेजीरियल व्यू. द इंटीग्रल व्यू डिफर्स फ्रॉम मैनेजीरियल व्यू in the sense that integral view presents an all inclusive view of administration. Integral view presents an all inclusive view of administration. Presents an all-inclusive view of administration, comma, covering both managerial, comma, covering both managerial and non-managerial activities. Covering both managerial and non-managerial activities. Done? Covering both managerial and non-managerial activities, comma, while the managerial view restricts the administration to the work of managers only. While the managerial view restricts the administration to the work of managers only. Manager ka kaam kya hota hai? Direction and supervisory. That is directive and supervisory work. Direct karna aur supervise karna. Likhna hai to likh lo. That is direct. Manager ka kaam kya hota hai? Direct karna aur supervise karna. That is direction. That is directive and supervisory work. Clear ho raha hai? डन. मैनेजर का काम अलग है, वहां पे इंटीग्रल व्यू में सारा कुछ आ रहा है, ऑल एनकम्पासिंग. क्लियर? सो दैट इज देयर. नाउ नेक्स्ट पैराग्राफ. हाउएवर इंटीग्रल एंड मैनेजीरियल व्यूज आर नॉट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव. हाउएवर The integral and managerial views are not mutually exclusive to each other. As according to De Mock, continuity mein hai, theek hai? As according to De Mock, comma, then inverted commas, administration is concerned with
व्हाट एंड हाउ. एडमिनिस्ट्रेशन इज कंसर्न्ड विद व्हाट एंड हाउ, दोनों कॉमर्स में है ना, इन्वर्टेड कॉमर्स में, ऑफ द गवर्नमेंट. क्या है और कैसे करना है, क्या करना है और कैसे करना है ऑफ द गवर्नमेंट. डिमॉक ने कहा कि क्या करना है वो क्या है, पॉलिसी मेकिंग फंक्शन. कैसे करना है वो क्या है, मैनेजेरियल फंक्शन. अब देखो ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट इमर्ज हो रहा है, सिर्फ पॉलिसी मेकिंग फंक्शन है, ठीक है, सिर्फ हाउ कैसे करना है मैनेजेरियल फंक्शन है, लेकिन जब दोनों को क्लब कर दें वो एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन है. क्या करना है कौन डिसाइड करता है, नेता, पॉलिसी मेकिंग फंक्शन. कैसे करना है कौन डिसाइड करता है, मैनेजर्स, मैनेजेरियल फंक्शन. जब दोनों को क्लब कर दें, क्या करना है और कैसे करना है दोनों को क्लब कर दें, तो वो एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन हो गया. ठीक है, अब क्यों ये कहा जा रहा है क्या करना है और कैसे करना है को एडमिनिस्ट्रेशन क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि क्या करना है उसकी एक स्टेज भी डिफाइन करनी है. अभी अगर आज हम कहें कि यूनिफॉर्म सिविल कोड ले आएंगे, सभी लोग उसे हंस के एक्सेप्ट कर लेंगे, तो क्या माइनॉरिटीज उसे खुशी से एक्सेप्ट करेंगी, नहीं. तो इसीलिए क्या करना है टाइम को देखते हुए, कैसे करना है दोनों को मर्ज करेंगे तो वो एडमिनिस्ट्रेशन बनेगा, क्योंकि इसमें भी दिमाग लगाया जा रहा है. मैनेजर को ये बोला जाता है तुम आंखें बंद करो, जो मैं बोल रहा हूं वो करो, उसको दिमाग नहीं लगाना. लेकिन एडमिनिस्ट्रेटर को दिमाग लगाना है, क्यों, क्योंकि अगर कैसे करना है ये पता लगाना है, पहले ये सोचना होगा करना क्यों है और करना क्या है. अगर उसका दिमाग उसमें नहीं लगेगा तो प्रॉब्लम. जैसे प्राइम मिनिस्टर मोदी ने ये सोचा डीमोनेटाइजेशन करनी है, तो पहले कंसल्ट किया जाएगा ना, किसको, रघुराम राजन को, आरबीआई गवर्नर को. अब कंसल्ट किया, सुना ही नहीं, तो हुआ क्या, एटीएम के बाहर लाइन, इकोनॉमी अच्छी खासी चल रही थी, गिर गई, राइट. तो इसीलिए एडमिनिस्ट्रेशन इज अ नॉवेल टास्क ऑफ कंबाइनिंग व्हाट एंड हाउ ऑफ द गवर्नमेंट. क्लियर, नहीं, डिमॉक कह रहे हैं ये, हम सिर्फ इसमें ये दिखा रहे हैं कि ये जो हम फालतू में इंटीग्रल व्यू और ये सब कर रहे हैं ना, तो इतना ज़्यादा फार फेचेड नहीं है, क्योंकि हाउ में मैनेजेरियल फंक्शन चाहिए ही, व्हाट में पॉलिटिकल फंक्शन चाहिए ही, इंटीग्रल व्यू लेना ही पड़ेगा, क्योंकि क्या करना है उसके लिए यहाँ बैठ के नीचे वाले की कैपेसिटी देखे बिना आप काम नहीं कर सकते. छोटा सा एग्जाम्पल देना डेली लाइफ, मी सिटिंग इनसाइड एंड आई कीप ऑन रिंगिंग द बेल, आई नीड टू लुक एट द कैमरा, नो कोई है भी कि नहीं, और कोई है तो वो कोई ज़रूरी काम तो नहीं कर रहा, रिसेप्शन पे कोई आया तो नहीं हुआ. इवन इफ आई एम कॉलिंग वन ऑफ माई काउंसलर्स, इवन इफ अ स्टूडेंट इज सिटिंग देयर, वुड ही बी एबल टू, वुड शी बी एबल टू पिक अप द कॉल, नो. मैनेजीरियल कैसे करना है तभी डिटरमाइन कर पाएगा जब उसे पता होगा करना क्या है और क्यों. डन, ऊपर बैठ के पॉलिसी बना लोगे, इसीलिए जो डीएम है, एसडीएम है, वो नीचे के लेवल से उसको पता लग जाता है कि इम्प्लीमेंटेशन कैपेसिटी क्या है, उसके बाद उसे एडिशनल सेक्रेटरी, जॉइंट सेक्रेटरी, सेक्रेटरी, तब वो ऊपर जाता है. अच्छा नेता कौन है, जो सरपंच लेवल से उठ के ऊपर तक पहुंचा, क्योंकि उसे पता है कि नीचे क्या है. जो ब्यूरोक्रेट्स को नेता वगैरह बना दिया गया, उनको नेतागिरी समझ में ही नहीं आई, जीत नहीं पाते, या तो आएंगे तो राज्यसभा में आएंगे, समझ में आया, इंटीग्रल व्यू, बिकॉज दे वुड हैव टेकन द इंटीग्रल व्यू. अ डीएम स्टार्टिंग, अब पुलिस में जब सिलेक्शन होता है तो कॉन्स्टेबल की 15 दिन की हेड कॉन्स्टेबल की पोस्टिंग होती है, क्यों, क्योंकि उनको ये पता लगे कि नीचे के लेवल पे क्या प्रॉब्लम आती है. ऊपर बैठ के कोई एसपी बोले कि यहाँ पे रेडी लगवाना बंद कर दो, बसेस चलने लग जाएंगी आसानी से. अब यहाँ पे बसेस नहीं आती ना, पहले यहाँ से बसेस जाती थी अंदर इस रोड से, बड़ा बाजार से, राइट. तो अब बसेस जाने लग जाएंगी और पूरा रोड क्लियर करवाना है, तो क्या होगा, हॉकर्स को, इन ठेले वालों को हटाना पड़ेगा. उनको हटा देंगे तो क्या होगा, चेन स्नैचिंग, वो बेरोजगार हो जाएंगे, क्राइम बढ़ेगा. तो उस पुलिस वाले का ट्रैफिक तो कम हो गया, लेकिन जेल में ट्रैफिक ज़्यादा हो जाएगा, समझ में आया. तो ये क्या है, इंटीग्रल पॉलिसी मेकिंग, इंटीग्रल व्यू. डन, राइट डाउन द व्हाट, द व्हाट इज The what is, ऐसे लिखोगे बच्चे, the what is
द सब्जेक्ट मैटर, द व्हाट इज द सब्जेक्ट मैटर कॉमा द टेक्निकल नॉलेज ऑफ अ फील्ड. The what is the subject matter? Comma, the technical knowledge of a field. Comma, which enables the administrator, to perform his task. Full stop. The how is the technique of management. The technique of management, comma, the principles according to which cooperative programs are carried out. The principles according to which cooperative programs are carried out. To achieve the objectives, full stop. Therefore, each is indispensable. And together, indispensable. Indispensable मतलब दोनों में से किसी के भी बिना काम नहीं चलेगा, ठीक है? Each is indispensable. And together, they form the synthesis of. Public administration. Samajh mein aaya? Integral view and managerial view complete now. So when you would be writing the conclusion to an answer, this paragraph could be utilized with some contemporary examples. Integral view ya kuch aise pe debate ka kuch question aaye ki integral view acha hai ya managerial view acha hai. तो हमें ऑन द बैलेंस आंसर लिखना है व्हाट एंड हाउ. दिस इज व्हाट एंड हाउ ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है? मतलब दोनों चीजें मर्ज होंगी तो ही पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, तो ही एडमिनिस्ट्रेशन बनेगा, डेफिनेशन बनेगी, राइट? एक लेफ्ट हैंड है तो दूसरा राइट हैंड है. डन. नाउ राइट डाउन द डिफरेंस बिटवीन एडमिनिस्ट्रेशन, ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट. Done. ठीक है, ये इनका सीक्वेंस है. एडमिनिस्ट्रेशन इज
डिटर्मिनेशन ऑफ पॉलिसी, मैनेजमेंट इज इम्प्लीमेंटेशन ऑफ दैट पॉलिसी, ऑर्गेनाइजेशन इज द मशीन दैट एक्चुअली इम्प्लीमेंट्स द पॉलिसी. समझ में आया? ठीक है, तो कुछ थिंकर्स के बीच में यही इसमें भी लड़ाई हो गई, जो अपना सब्जेक्ट था वो थिंकर्स उसको बड़ा करने में लग गए. ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन वाले थिंकर्स बोलते थे कि नहीं, ऑर्गेनाइजेशन पहले आएगा. क्यों? क्योंकि इवन दो द सब्जेक्ट अराइव्ड एट द होराइजन, जैसे सन अराइव्स एट द होराइजन, ठीक है, क्वाइट लेट फॉर एग्जाम्पल, इवन दो द सब्जेक्ट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन अराइव्ड क्वाइट लेट एट द होराइजन ऑफ एकेडमिक साइंसेज, बट इट अटेन्ड द प्लेस above them. तो जो मैनेजमेंट थिंकर्स थे, theoreticians थे, वो छोटे पड़ गए, जिन्होंने पूरा करियर उस पर लगा रखा था. जो ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर, ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर वाले थे, ये पॉलिसी डिटर्मिनेशन स्टेज पे आ गए. इट्स प्रैक्टिस में देखो, ऑर्गेनाइजेशन वाला अपने सब्जेक्ट में फील्ड में एक्सपर्ट होगा, मैनेजमेंट वाला चीफ वाटर इंजीनियर, और वो पूरे बाल सफ़ेद उसने अपने करियर में करे होंगे, तुम IAS बन के ऊपर बैठ जाओगे. प्रैक्टिकली भी यही है ना. तो एडमिनिस्ट्रेशन के थिंकर्स के साथ भी इसका सब्जेक्ट का इवोल्यूशन भी ऐसे ही हुआ. तो सब्जेक्ट लेट से स्टार्ट हुआ. ये जो सब्जेक्ट्स हैं मैनेजमेंट वगैरह, इसमें 1700 में लिख दिया था, 1600 में भी इसका जिक्र है, उसका भी जिक्र है, 1887, राइट, फैग एंड ऑफ 19th सेंचुरी. ठीक, और आए तो सबसे पहले आ गए, तो इसलिए इनको पहले ये बोलते थे कि हम इधर आएंगे. इसलिए इस पैराग्राफ को हम डील करने जा रहे हैं. लिखो, the three terms administration, organization and management are used interchangeably. Administration is a determinative function. Administration is a determinative function. It is the force which lays down the object. It is the force which lays down the object for which an organization, for which an organization and its management, for which an organization and its management are to strive, for which an organization and its management are to strive, and the broad policies under which they are to operate, and the broad policies under which they are to operate. Next bullet point, an organization is a combination of the necessary resources. Human beings, comma, materials, comma, tools, brought together in systematic and effective and effectively VELY coordinated manner and effectively coordinated manner to accomplish the goals set under
द पॉलिसी नेक्स्ट बुलेट पॉइंट मैनेजमेंट इज दैट Management is that which leads, guides and directs an organization. Management is that. Yes, Sukha, I'm giving you the example. Just wait. Management is that which leads, guides and directs an organization for the accomplishment of a Management is that which leads, guides and directs an organization for the accomplishment of a predetermined objective. For the accomplishment of a predetermined objective. Done? अब example इसका देखें administration क्या करता है procurement target set करता है FCI के लिए ठीक है FCI क्या हो गया ये दोनों interchange होते रहते हैं ठीक है कभी कभी ये दोनों इंटरचेंज होते रहते हैं ये यहां पे आ जाएगा तो कभी ये यहां पे आ जाएगा डिपेंड करता है कि स्ट्रक्चर क्या है ठीक है अब एडमिनिस्ट्रेशन ने एक गोल सेट किया कि हमें 200 मेट्रिक टन्स वीट प्रोक्योर करना है मंडियों से उठाना है ठीक फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया क्या है ऑर्गेनाइजेशन ठीक है अब ऑर्गेनाइजेशन क्या है उतने मजदूर लेके आओ ऑर्गेनाइजिंग फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को इकोनॉमी में पढ़ा है ना इकोनॉमिक्स में फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को जब कंबाइन करेंगे तो क्या बनेगा कुछ प्रोड्यूस होगा ऑर्गेनाइजेशन का काम क्या है टू प्रोड्यूस समथिंग व्हाट इज दैट समथिंग व्हिच इज डिसाइडेड बाय एडमिनिस्ट्रेशन ठीक है और मैनेजमेंट क्या करेगी उसको पूरा करवाएगी किससे पूरा करवाएगी ऑर्गेनाइजेशन से समझ में आया मैनेजमेंट इसके एफर्ट्स को गाइड करने के लिए मैनेजीरियल फंक्शन याद करो प्लानिंग ऑर्गेनाइजिंग स्टाफिंग डायरेक्टिंग कोऑर्डिनेटिंग रिपोर्टिंग बजटिंग बजटिंग करके किसको बताओगे आका को आका कौन आईएएस ऑफिसर समझ में आया कि एफसीआई के बैंक फिनेंस मिनिस्ट्री के अंडर आते हैं फिनेंस सेक्रेटरी टारगेट सेट करेगा पॉलिटिशियन क्या कह रहा है मुझे बस ये चाहिए कि गरीब लोग नहीं रहें या सबके बैंक अकाउंट हो मोदी जी ने इतना कह दिया पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव ने ये कहा कि गरीब लोग नहीं रहें ये तो हो गया ब्रॉड गोल अब ये क्या करेंगे उस गोल को ये दिखाएंगे कि हमें इस महीने हर महीने 14 लाख नए अकाउंट ओपन करने हैं कैसे करोगे ऑर्गेनाइजेशन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन एसबीआई के सीईओ के साथ पीएनबी के सीईओ के साथ मीटिंग करी तुम 8 लाख अकाउंट खोलोगे तुम 12 लाख खोलोगे तुम इतने लाख अकाउंट ओपन करोगे अब ये उसको पूरा करने के लिए मैनेजमेंट बैंक की मैनेजमेंट क्या करेगी उतने एम्प्लॉयज को हायर करेगी प्लान ऑर्गेनाइज स्टाफ डायरेक्ट वही सारे फंक्शन आ जाएंगे समझ में आया सो दिस कुड बी वन ऑफ द एग्जाम्पल्स प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह ने बोला कि सबके आधार कार्ड बनवाने हैं बायोमेट्रिक आइडेंटिफिकेशन शुरू कहाँ से हुआ एडमिनिस्ट्रेशन ने बोला कि हमें फिस्कल डेफिसिट कट करना चाहिए क्यों कट करना चाहिए पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव पूछेगा सर मूडीज में रेटिंग गिर जाएगी अगर हमारा फिस्कल डेफिसिट सरकार का घाटा बढ़ता रहेगा तो मूडीज वुड कट द इंडियाज रेटिंग तो क्या करना चाहिए सर हमें डायरेक्ट टारगेटिंग ऑफ सब्सिडीज करनी चाहिए चाबी कौन दे रहा है पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव या एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेशन ठीक तो एडमिनिस्ट्रेशन ने ये बोला कि सर ये करना चाहिए कैसे करेंगे सर एक नई ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं यूनिक आइडेंटिफिकेशन डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ इंडिया बना दो ठीक बनाई तो उसकी मैनेजमेंट क्या करेगी नंदन नीलेकनी को मैनेजमेंट में ले आए उसकी मैनेजमेंट प्लानिंग ऑर्गेनाइजिंग स्टाफिंग डायरेक्टिंग कोऑर्डिनेटिंग रिपोर्टिंग बजटिंग कितने में प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा इतने में नहीं हम इतने पैसे नहीं दे सकते इतने में करो समझ में आया सो अब समझ में आया एडमिनिस्ट्रेशन क्या है क्लियर सो मैनेजमेंट कभी यहां पे भी आ जाएगी कभी यहां पे भी आ जाएगी वो मैटर नहीं करता ऑर्गेनाइजेशन एक स्टेज पे बड़ा हो जाएगा पहले मैनेजमेंट बड़ी होगी राइट ऑर्गेनाइजेशन इज अ सेट ऑफ ऑल द फैक्टर्स इंक्लूडिंग मैनेजमेंट ठीक है बट क्योंकि मैनेजमेंट इसको डायरेक्ट कर रही है तो हम इसको यहाँ पे भी रख सकते हैं जब ऑर्गेनाइजेशन एस्टैब्लिश हो जाएगी तो ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे आ जाएगी मैनेजमेंट नीचे सीईओ एमडी ये इसके अंदर आते हैं राइट बिकॉज दे आर लाइक अगर घोड़े का रथ चल रहा है या कोई तो सीईओ एमडी कौन हुआ कृष्णा अगर अर्जुन की बात मान ले है ना कृष्णा इज दी
मैनेजिंग डायरेक्टर, राइट, तो वो उसको चला रहे हैं. ऑर्गेनाइजेशन क्या है? हॉर्सेस के रंग्स, कितने घोड़े हैं? 5. उनको किस दिशा में ले जाना है ये कंट्रोल कर रहे हैं, राइट, डन. सो दैट इज देयर. नाउ ये कंप्लीट हो गया. एंड नाउ राइट डाउन स्कोप ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन. यहां तक क्लियर है सबको? सुख, आई हैव गिवन द कॉन्टेम्प्रेरी एग्जाम्पल, नाउ आई होप यू आर सुखी इनफ. सो स्कोप ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, स्कोप ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन मीन्स इट्स मेजर इंटरेस्ट्स एंड कमिटमेंट्स. Its major interests and commitments as a discipline and as an activity. As a discipline, as an activity. Public administration is both a theory and a practice, right? Done? Therefore, इसको बना लेना. Therefore, the scope of public administration refers to its boundaries. Therefore, the scope of public administration refers to its boundaries as an activity. Refers to its boundaries as an activity. Comma, a set of institutions and a subject of study. As an activity, comma, a set of institutions and a subject of study. ठीक है. अब एज अ डिसिप्लिन अगर हम बात करें, स्कोप क्या होगा? जैसे हर सब्जेक्ट का स्कोप होता है, पॉलिटिकल साइंस का, सोशियोलॉजी का एक स्कोप है, सोसाइटी के बारे में स्टडी करेगा, एंथ्रोपोलॉजी ह्यूमन बीइंग्स एंड एवरीथिंग उसके बारे में स्टडी करेगा, ठीक है. पॉलिटिकल साइंस पॉलिटिकल कॉन्स्टिट्यूशन, हाउ द पॉलिटिशियंस आर इलेक्टेड, डेमोक्रेटिक सिस्टम है, डिक्टेटोरियल रेजिम है, तानाशाह रेजिम है, वो सब स्टडी करेगा, ठीक है. पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के सब्जेक्ट के डिसिप्लिन के बारे में ही अभी तक कंट्रोवर्सी चलती हुई आ रही है, ये हमने देख लिया, ठीक. अभी उस पर कोई कॉन्सेंसस अभी तक नहीं है, इवन दो इट हैज़ गॉट अ सेंचुरी ऑफ डेवलपमेंट. लेकिन अभी तक डेवलप हो पाया? मोर देन अ सेंचुरी ऑफ डेवलपमेंट नाउ. अभी तक इस पर कोई कॉन्सेंसस नहीं है, अनलाइक अदर सब्जेक्ट्स लाइक पॉलिटिकल साइंस एक्सेट्रा, राइट. तो निकोलस हेनरी की एक बुक थी, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इन क्वांडेरे. क्वांडेरे होता है कशमकश, ठीक है. तो वो बुक इसलिए लिखी गई कि इसका स्कोप क्या है, डिलीनेट करा ही नहीं जा सकता, एवर इवॉल्विंग. तो आगे जब हम स्कोप को कवर कर लेंगे, एक हेडिंग आएगी, एक हेडिंग इसकी ये है, इज द स्कोप ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ओवर एक्सपेंडिंग. फिनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन भी पढ़ना है, पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन भी पढ़ना है, फिर अपने आप को सैलरी कितनी देनी है, पर्सनल एडमिनिस्ट्रेशन ये भी पढ़ना है, फिर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर्स को मोटिवेटेड कैसे रखना है ये भी पढ़ना है, फिर पॉलिटिकल क्लास को कंट्रोल कैसे करना है ये भी पढ़ना है. समझ में आया? तो ये क्या है, नीचे की रंग को, मिलिट्री को कंट्रोल कैसे करना है, मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन, वो भी फूड एडमिनिस्ट्रेशन, पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम्स हैं उनको एडमिनिस्टर करना है, राइट. सो दैट इज देयर. नाउ
सो दैट इज द केस. नाउ अनलाइक अदर डिसिप्लिन्स पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन लैक्स कॉन्सेंसस इन इट्स स्कोप एंड एक्टिविटीज. इसमें भी क्या है, ट्रेडिशनल व्यू. राइट डाउन, ट्रेडिशनल व्यू ऑफ स्कोप ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन. एफ एम मार्क्स कल डेफिनेशन लिखी थी, एक बार रीड करो उसको. इसीलिए मैंने बोला इसी को पढ़ लोगे वही बहुत है. समझ में आया? पर्सनल में प्रमोशन, रिक्रूटमेंट, ट्रांसफर. डन. एफ एम मार्क्स, अकॉर्डिंग टू एफ एम मार्क्स पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन कवर्स प्राइमरली द ऑर्गेनाइजेशन पर्सनल. पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन कवर्स प्राइमरली द ऑर्गेनाइजेशन कॉमा पर्सोनल practices, personal practices and procedures essential for the effective performance of, and procedures essential for the effective performance of, for the effective performance of the civilian functions entrusted, entrusted. Practices and procedures essential for the effective performance of the civilian functions entrusted to the executive branch of the government. Done? Full stop. Therefore, according to traditional or narrow view, the scope of public administration is restricted to the activities of the executive branch. The scope of public administration is restricted to the activities of the executive branch of the government only. Full stop. In their view, THEIR, in their view, in their view, comma, public administration is public administration is what the executive branch does. Public administration वो है जो सिर्फ executive branch करती है. Executive branch क्या करती है? That is implementation of laws. Public administration is what the executive branch does. Executive branch क्या करती है? Implementation of laws. That is the implementation of laws. ये तो clear है ना, government के functions and all, right?
what the executive branch does, that is implementing the laws. Done? Ye narrow view. ठीक है, नाउ इसके सपोर्टर्स कौन हो गए? अभी पढ़ाया था, ल्यूथर गुलिक. ठीक है, ल्यूथर गुलिक. तो मैंने इसको कैसे याद रखा था? एल डी वाइड. एल डी वाइड इज ब्रॉडर व्यू, एवरीथिंग इज वाइड. मतलब समझ में आया? वाइड का मतलब क्या है? कोई बाउंड्री ही नहीं है. ल्यूथर गुलिक, आज मॉडर्न व्यू में क्या करते हैं हम? क्रिकेट खेलते हैं. ठीक है, क्रिकेट में बॉल कितनी भी दूर चली जाती है. गुलिक क्या करते थे? गुल्ली डंडा खेलते थे, तो दूर तक ही नहीं गए. नैरो व्यू. ठीक है, सो फनी वेज बट यू कैन मेमोराइज दैट. ठीक है, वाइड का और भी वैसे याद रख सकते हो, वाइड बॉल, कोई बाउंड्री नहीं है, ब्रॉडर व्यू. ठीक, और गुलिक दूर तक नहीं जाएंगे, नैरो व्यू लिया था. डन. दीज आर सिली वेज विच एज अ फॉर्मल टीचर आई शुड नॉट बी टॉकिंग लाइक दिस इन क्लास, बट दिस रियली हेल्प्स. ठीक है, सो अब निग्रो, निग्रो का नाम है. ठीक है, तो उसमें हम क्या करते हैं, आगे आएंगे तो मैं बताऊंगा. ज़्यादातर जो अंपायर्स होते हैं वो क्या होते हैं? अफ्रीकन्स, निग्रोज, राइट? तो उसको निग्रो से याद रख रखा है. सो आगे चलते हुए देखेंगे. नाउ डन. मॉडर्न ब्रॉडर व्यू, हेडिंग इज द मॉडर्न और ब्रॉडर व्यू. वुड्रो विल्सन ट्रेडिशन में आएंगे, हेनरी फ्योल, बहुत सारे हैं. ठीक है, निकोलस हेनरी थिंकर ही नहीं है, अभी देखेंगे आगे. ठीक है, मतलब वो क्या है, वो सभी को एसिमिलेट करके बुक्स लिख रहे हैं. अगर मैं 10 साल के बाद बुक लिख दूंगा, मेरे को थिंकर थोड़ी मान लोगे? मान लोगे, आने वाली पीढ़ी मानेगी. ठीक, सो ड्वाइट वाल्डो ट्रेडिशनल में आते हैं, या फिर उनको ये बोला जाता है कि चैलेंजर हैं वो, ना स्कूल के ना स्कूल के. ठीक है, नाउ मॉडर्न ब्रॉडर व्यू. The modern broader view. Negro and Negro have come to the conclusion that all the three branches of the government are a part of the study and practice of public administration. All the three branches of the government. कौन कौन सी three branches? Legislature, executive and judiciary are a part of the theory and practice of public administration. They have identified public administration with the whole government in action. With the whole government in action. अब पहले वालों ने क्या कहा था? Public administration is government in action. एग्जीक्यूटिव, इन्होंने बोला होल गवर्नमेंट इन एक्शन, आगे WHOLE लगा दिया. समझ में आया? होल गवर्नमेंट इन एक्शन. पहले वालों ने क्या कहा था? नैरो वालों ने, नैरो व्यू लेने वालों ने कहा गवर्नमेंट इन एक्शन, सिर्फ एग्जीक्यूशन वाला पार्ट. गवर्नमेंट इन एक्शन कहां पे नजर आती है? जब काम करती है. इन्होंने कहा होल गवर्नमेंट इन एक्शन, यानी कि लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी तीनों ही तो काम कर रहे हैं, तीनों एक्शन में है, राइट? सो दैट इज देयर. उन्होंने विजिबल पार्ट बोला था, नैरो व्यू. ठीक है, विजिबल पार्ट. इन्होंने क्या बोला? एवरीथिंग इज विजिबल, होल गवर्नमेंट इज इन एक्शन, राइट? नाउ दैट इज द लेजिस्लेट, दैट इज द एक्टिविटीज ऑफ ऑल द थ्री ब्रांचेज ऑफ द गवर्नमेंट. In modern democracies, public bureaucrats not only execute policies. In modern democracies, public bureaucrats not only execute policies but also participate in their formulation. Not only execute policies. But also participate in their formulation and also perform
सम कॉजी जुडिशियल फंक्शंस. फुल स्टॉप. मोर ओवर, नेक्स्ट बुलेट पॉइंट, मोर ओवर द नेचर ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑपरेशंस नेचर ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑपरेशंस आर अफेक्टेड एंड शेप्ड are affected and shaped by the nature of policies in bracket write down laws made by the legislature. Laws bracket close made by the legislature as well as the interpretation given to them as well as the interpretation given to them by the as well as the interpretation given to them by the judiciary. समझ में आया? तो law बनाने में bureaucrats role play करते हैं और bureaucrats के actions, ध्यान से सुनना, हमने क्या लिखा है, law बनाने में bureaucrats एक role play करते हैं modern democracies में. तो ब्यूरोक्रेट्स आर अ पार्ट ऑफ पॉलिसी मेकिंग, सो देयर आल्सो दे आर इन एक्शन. दूसरा इंटरप्रिटेशन क्या हुआ, उनके एक्शंस आर गोइंग टू बी शेप्ड बाय द लॉज मेड बाय द लेजिस्लेचर, है ना, तो इसीलिए उनको हिस्सा भी मिलता है लॉ मेकिंग में. दूसरा, जो लॉ बनाया गया उसकी इंटरप्रिटेशन में जुडिशरी एक रोल प्ले करती है, तो जुडिशरी भी एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट हो गई. समझ में आया? जुडिशरी कैसे रोल प्ले करती है, जुडिशरी ने ये बोला कि लेकर जो टैवर्न्स हैं, जो शराब के ठेके हैं, शराब के रोड के किसी भी नेशनल हाईवे के 500 मीटर्स के दायरे में नहीं होंगे. पॉलिसी मेकिंग में जुडिशरी रोल प्ले कर रही है, सो दिस इज ऑल्सो इन एक्शन. इसके अकॉर्डिंग एडमिनिस्ट्रेटर काम करेगा, सो देयर एक्शंस आर गोइंग टू बी शेप्ड बाय द इंटरप्रिटेशन गिवन बाय द जुडिशरी. जुडिशरी हर चीज में रोल प्ले करती है. न्यूज़पेपर रेफर करना शुरू करोगे, कोस्टल रेगुलेशन जोन, बिल्डिंग्स कितने दायरे में बनेंगी समंदर से, ओशन की लाइन से, प्लास्टिक रूल्स, ई वेस्ट रूल्स, हर चीज पे जुडिशरी का रोल रहता है, तो जुडिशरी ऑल्सो प्लेज अ रोल इन दैट. समझ में आया? सो ये इसीलिए जुडिशरी भी इसमें आ गई. फर्दर द नेचर ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑपरेशन आर अफेक्टेड, हर वो चीज जो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शंस को एक आईएएस ऑफिसर के एक एडमिनिस्ट्रेटर के एक्शन को इम्पैक्ट करेगी वो गवर्नमेंट इन एक्शन है, वो विजिबल साइड ऑफ द गवर्नमेंट है, तो इसलिए उसको हम इसमें सब्ज्यूम कर लेंगे. क्लियर? समझ में आया? कोई डाउट? तो अब इसको एक बार अच्छे से पढ़ोगे, राइट? तो नीग्रो एंड नीग्रो अंपायर्स क्या करते हैं, सिक्सर है तो सिक्सर, तीनों चीज देते हैं ना, सिंगल लिया, डबल लिया, ट्रिपल लिया, जितने भी स्कोर लिए हैं वो भी देते हैं. फोर है तो फोर, थ्री है तो थ्री. लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, तीनों ऑर्गन्स, अंपायर्स, नीग्रो एंड नीग्रो, राइट? तो कुछ इस वैसे याद रख सकते हो इसकी डेफिनेशन को. नाउ राइट डाउन द कंक्लूडिंग पैराग्राफ ऑफ दिस टॉपिक एंड फॉर द डे. दो द नैरोअर व्यू, दो द नैरोअर व्यू इज वाइडली एक्सेप्टेड वन, सिविल सर्विसेज एक्टिविज्म आगे आएगा, सुखिए, राइट? सो दो द नैरोअर व्यू इज वाइडली एक्सेप्टेड वन, द ब्रॉडर व्यू इज मोर रियलिस्टिक, द ब्रॉडर व्यू इज मोर रियलिस्टिक एज इट रिफ्लेक्ट्स द रियालिटी ऑफ द फास्ट ग्रोइंग डायनामिक फील्ड ऑफ टूडेज पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन. As it reflects the reality of the fast-growing dynamic field of today's public administration. Hence the wider view of the scope of public administration is
मोर एक्सेप्टेबल एज इट रिफ्लेक्ट्स द रियलिटी ऑफ द फास्ट ग्रोइंग डायनामिक फील्ड ऑफ टूडेज पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन फुल स्टॉप. हेंस द वाइडर व्यू, आई एम रिपीटिंग द होल सेंटेंस, दो द नैरोअर व्यू इज वाइडली एक्सेप्टेड वन, द ब्रॉडर व्यू इज मोर रियलिस्टिक एज इट रिफ्लेक्ट्स द रियलिटी ऑफ द फास्ट ग्रोइंग डायनामिक फील्ड ऑफ टूडेज पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन फुल स्टॉप. हेंस द वाइडर व्यू, हेंस द वाइडर व्यू ऑफ द स्कोप ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इज मोर एक्सेप्टेबल. डन, क्लियर? किसी को कोई डाउट? निग्रो एंड निग्रो, डिमॉक, रोजन ब्लूम लिख सकते हो, रोजन ब्लूम ऑल्सो यू कैन राइट. डेफिनेशन हमने कल उनकी कवर करी थी, आज इसको पूरा एलैबोरेट करा है, उनकी थिंकिंग को डिकोड किया है इन अ वे. ठीक है, इस पे स्कोप में थोड़ा और जनरल नोट्स भी मैं दूंगा, स्कोप ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो आंसर में लिखना है. ये कुछ चीज़ें, कुछ लेक्चर्स ऐसे रहेंगे बीच बीच में हर टॉपिक में, डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन में, कंपैरेटिव में, जो सिर्फ तुम्हें समझाने के लिए होंगे, एग्जाम के लिए रेलिवेंट नहीं होंगे. ये वो उन फ्यू लेक्चर्स में से एक दो लेक्चर्स हैं, क्योंकि ए बी सी डी समझाना सब्जेक्ट की इज इम्पॉर्टेंट, सो दैट यू कैन कम टू ग्रिप्स विद द सब्जेक्ट. उसके बाद वाइडर लेवल की चीज़ें समझ में आने लगेंगी. एंड इट इज़ हाईली हाईली इंपॉर्टेंट, मेट्रो से जा रहे हो, कहीं पे रात में सो रहे हो, उससे पहले एक बार इसको रिवाइज जरूर कर लो, दो तीन बार. जितना ज़्यादा ये कॉन्सेप्ट्स अच्छे होंगे, उतना ज़्यादा आगे की चीज़ें समझ में आएंगी. राइट, पक्का रिवाइज कर लोगे? लग रहा है कि सिंपल सी तो चीज़ें हैं, फिर बाद में उनको अप्रिशिएट करने में एल डी वाइट की जगह ल्यूथर गुलिक नज़र आने लगेगा, फिर निग्रो निग्रो हो जाओगे. राइट, तो इसलिए आराम से इसको पढ़ते रहो, पहले दिन से पढ़ते रहोगे, फिर ये आगे वीकली बेसिस पे रिवीजन करना है तो पीछे वाला कंसोलिडेट करने में आसान रहेगा. डन डन गाइस, थैंक यू. एनीबडी एनी डाउट ऑनलाइन? अमनदीप, सुख एंड संजना, all right, thank you guys.